मेरे पास आया है फैशन प्रो हीरो कंपनी का, आप देख सकते हैं। और इसमें क्या है कि इधर टिक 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 की आवाज़ आ रहा है, और उसको मैं गाड़ी चालू करके दिखा देता हूँ। इधर चाबी को चालू करेंगे और इधर सेल्फ मारेंगे, गाड़ी स्टार्ट हो गया। आप आवाज़ भी सुन सकते हैं। इसके बाद चाबी को बंद करेंगे। और ये रॉकर चिड़िया का है, इसको एडजस्टिंग करने के बाद मैं मिलता हूँ। क्या ये कई बार ढीला हो जाता है, इसके कारण आवाज़ करता है। उसके बाद मैं सेटिंग करता हूँ, उसके बाद मैं मिलता हूँ। क्या है कि मैं दोनों टैपिट कवर को खोल लिया हूँ, ऊपर और नीचे वाला को। उसके बाद मैं चेक करूँगा इसमें क्या है कि ऊपर वाला ढीला है, ऊपर वाला क्या है कि टाइट रहना चाहिए, और ये नीचे वाला हल्का सा प्ले रहना चाहिए। अब उसके बाद सेटिंग करेंगे। दोनों रॉकर चिड़िया को एडजस्ट कर लिया हूँ, और कैसा किया उसको मैं बता देता हूँ। इसको ज़रा सा भी प्ले नहीं रखेंगे, ऊपर नीचे ना साइड, ये टाइट रहेगा। और उसके बाद मैं नीचे वाला को दिखाता हूँ। नीचे वाला क्या है कि ऊपर नीचे रहेगा, ज़रा सा प्ले, आप देख सकते हैं ऐसा है। ये ज़रा सा प्ले रहेगा, ऊपर वाला ज़रा सा भी प्ले नहीं रहना चाहिए, वरना क्या है कि बाद में गाड़ी चलने के बाद ये आवाज़ करता है। अब उसके बाद मैं टैपिट कवर को लगाता हूँ, उसके बाद मैं गाड़ी को स्टार्ट करके दिखाता हूँ। टैपिट कवर को लगा लिया हूँ, उसके बाद गाड़ी को स्टार्ट करेंगे। यहाँ स्टार्ट हो गया, उसके बाद यहाँ सेल्फ को स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट हो गया, आप देख सकते हैं। आप आवाज़ को भी सुन सकते हैं। उसके बाद चाबी को मैं ऑफ करता हूँ। और ये अच्छी तरह से सेटिंग हो गया है। ऐसे ही नए वीडियो के लिए हमारे पेज को फॉलो करें।